आज हम बनाने वाले हैं एक वैक्यूम क्लीनर, पॉकेट वैक्यूम क्लीनर। बस एक खाली बोतल है, इसी से बनाएंगे। मोबाइल के चार्जर से चलेगा। हम इसके लिए यूज़ करने वाले हैं ये बोतल 5 वोल्ट डीसी मोटर। तो मोबाइल के चार्जर से चलाएंगे तो हम ये सॉकेट यूज़ करेंगे इसमें। एक इसमें ये डीसी सॉकेट भी हम यूज़ करेंगे, ये दोनों से चलेगा। एक हम यूज़ करेंगे इसमें ऑन ऑफ स्विच। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसको काट लेता हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे हमारी मोटर फिट होने वाली है यहाँ से। और इस बोतल को यूज़ करने के पीछे रीज़न ये है कि यहाँ इसमें ढक्कन भी है। जब हमें यूज़ नहीं करना होगा तो इसमें हम पाइप लगाएंगे तो हम इसको ढक्कन को ढक के बंद कर सकते हैं। जो मोटर हम इसमें फिट करेंगे इसके लिए मैंने ये एक पीवीसी पाइप को बेंड करके और इसमें होल बना के ये एक स्ट्रक्चर बना लिया जो इसमें अच्छे से फिट हो पा रहा है। और मैं इसको ऐसे फिट करूँगा। एक रिंग बनाई है फ्रेंड्स, ये जनरल पर्पज़ सिलिकॉन की ट्यूब है। इस ट्यूब का बैक साइड से मैंने जस्ट ये कट किया है। इसको इसमें टाइट करके हम ये इसमें टाइट करेंगे। इस रिंग को मैं यहाँ पे सरका दूंगा। फ्रेंड्स, इसके प्रोपेलर बनाने के लिए मैंने ये मेटल का एक डब्बे का पीस यूज़ किया है। को यूज़ करके मैंने 2 ये सर्कल्स बना लिए हैं और इनको बीच में फिक्स करने के लिए मैं मोटर पे फिक्स करूँगा। इस रेडियो का एंटीना होता है, उसकी एक ट्यूब ये कट कर रही है। मैंने जो हमारे घर पे पेन होता है, पेन की रिफ़िल इस पे लगाई है। रिफ़िल के ऊपर हमारा ये एंटीने वाला जो पाइप है, ट्यूब अच्छे से फिक्स हो रही है फ्रेंड्स। इसके ऊपर अच्छे से सोल्डरिंग हो जाती है। तो मैं इन दोनों को इस पर सोल्डर करूँगा। ये 2 लगाऊंगा एक्चुअली प्रोपेलर, तो ये इसमें मोर पावरफुल बनेगा ये। फ्रेंड्स, मैंने ये दोनों डिस्क पे 8 पार्ट्स में इक्वल डिवाइड करके इनको 45 डिग्री पे निशान लगा लिया है। अब इनको मैं काट लेता हूँ। फ्रेंड्स, अपना ये रेडी हो गया था। पंखा मैंने सोल्डर कर लिया है। ये आप देख पा रहे होंगे, ये जो ट्यूब है ये एंटीना की ट्यूब है। मैंने पहले भी बताया था, इस पर अच्छे से सोल्डर हो गया है और मैंने पूरा फैन सोल्डर कर लिया। थोड़ा इनको बेंड कर दिया है ताकि ये हवा को पीछे फेंके। हमारा जो पीछे वाला जो हमारा डब्बा था, डब्बे में मैंने होल कर लिए हैं। ये जो ये मैंने एक ड्रिल बनाया था, मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इसका लिंक, आप देख सकते हैं। बहुत अच्छी है और माइनर वर्क्स के लिए आप भी बनाइए, बहुत सिंपल है। मैंने इससे होल कर लिया पीछे। मैं एक अपना लगाने वाला हूँ मोबाइल के चार्जर वाला सॉकेट, ये वाला। इस होल में लगाऊंगा मैं ये वाला सॉकेट। ये दोनों मैं पैरेलल लगा दूंगा। और यहाँ पे मैंने एक स्पेस बनाया है ये इस स्विच के लिए। जब हम इसको ऑन ऑफ करेंगे तभी ये हमारा चलेगा। तो स्विच हमारा फिट होने वाला है फ्रेंड्स। यहाँ पे देख सकते हैं बैक लुक कैसे आने वाला है इसका। और ये जो असेंबली हमने बनाई है, बिल्कुल ये जो सारी असेंबली है फ्रेंड्स, ये असेंबली इसके अंदर ऐसे फिट होने वाली है। सोल्डरिंग मैं कैसे करूँगा फ्रेंड्स, इसका इन दोनों को पैरेलली कनेक्ट करके इस स्विच के थ्रू मैं मोटर में कनेक्ट कर देता हूँ। फ्रेंड्स, ये मैंने मोटर को इसके अंदर डाल लिया है अपनी। और इस सॉकेट का और इस सॉकेट का दोनों के तार देखिए, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। बड़े वाले 2 तार हैं, ये हमारे मोटर के हैं। स्विच है, इसको मैं पॉजिटिव इस पे कनेक्ट कर दूंगा और मोटर का जो ये वाला पॉजिटिव तार है ये मैं दूसरी साइड में कर दूंगा। तो जैसे ही ऑन करेंगे तो सप्लाई हो जाएगी। और ये वाइट वाला तार है, इसके साथ मैं डायरेक्ट कर दूंगा। फ्रेंड्स, ये हमारा रेडी हो गया। यहाँ पे मैंने 2 स्क्रू लगा दिए हैं इसको टाइट करने के लिए। तो ये बटन है, ये पीछे मोबाइल चार्जर का सॉकेट है, ये 12 वोल्ट का सॉकेट है। अब मैं इसमें फ़ैन फिक्स कर देता हूँ। फ्रेंड्स, ये रेडी हो गया है। अब देखिए, अब इसके ऊपर लगाएंगे एक फ़िल्टर मैं बनाने वाला हूँ इसका, जो पॉलीथीन मार्केट में मिलती है आराम से। ये बड़ी ही ट्रांसपेरेंट टाइप है, एयर को पास होने देती है आराम से। तो मैं इसका फ़िल्टर लगा के फ्रेंड्स से मैंने वो कपड़ा थैली वाला इस पर लगा दिया है। और ऊपर से एक और सिलिकॉन ट्यूब की जो रिंग थी वो मैंने इसके ऊपर लगा दी है। अब एयर चलेगी, इधर से सक करेगा। अब इसका फ्रंट जो लगाने वाले हैं वो मैं लगाना हूँ, ये सिलिकॉन ट्यूब का नोजल इसमें फिट कर दे रहा हूँ। फ्रेंड्स, ये हमारा टैग पटाखा वैक्यूम क्लीनर रेडी है और इससे हम यूज़ करेंगे दोस्तों कार में। और जो भी छोटा माइनर वर्क्स हमें करना है उसके लिए बहुत ही पावरफुल है।
दोनों से चलेगा। देखिए मोबाइल के फ़ोन के चार्जर से भी चलेगा, 12 वोल्ट DC के सॉकेट से भी चलेगा, और इससे छोटा तो किसी ने मेरे ख्याल से बनाया नहीं है। अब देखिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल पे विजिट कीजिए। मैं इसका एक्सटेंशन जो है वो आगे से हटा लेता हूँ और जस्ट इसे स्टार्ट करता हूँ। अब आपको ये होल दिख रहा होगा, अगर मोटा मटेरियल आपको उठाना है तो आप जस्ट होल को ये एक्सटेंशन हटा के आप देख सकते हैं बड़े ही लाजवाब तरीके से। ये आपकी कार में छोटे मोटे तिनके कचरा और कुछ डस्ट भर गई है तो आप इसका एक्सटेंशन लगा लीजिए और इसको स्टार्ट करके आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए पतले वाली पाइप मैंने लगा ली है। अब मैं इससे छोटी मोटी चीज़ें देखिए कैसे बारीकी से इतने शानदार तरीके से साफ़ हो रही हैं फ्रेंड्स। आप इसको बनाइए, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।